सब्सक्राइब करदेवे और अधिकारु अधिक वीडियो को शेयर करेंगे कहीं निजे सुस्थ रहा सहित सहित अन्य मानक सुस्थ रहा मोटिवेट करेंगे एभली प्राकृतिक उपाय आम सुस्थ रहा बहुत अधिक आवश्यक और भल करने आपण केमी रिजल्ट मिलूँ कमेंट बॉक्स में लिखिए लाइक करेंगे शेयर करेंगे कमेंट करदे शेयर तो निहाती भाव करेंगे। नमस्कार आशा करुच्ची आपण मैंने स्वस्थ थे और भलरे थे। हाँ आज करवा आम गोटे प्राणायाम जो मन साइनस प्रोब्लेम हो अल्प अल्प किछि दिन छाड़ी बारंबार ठंडा कफ प्रोब्लेम हो श्वास नलीगत समस्या हो भल हजम होना से आज प्राणायाम टे बहुत हेल्पफुल मैंने सब डिप्रेस फील कर सब लेजीनेस आलस्य रोचे शरीर में कौन सी जिनस करने इच्छा ही होना लो फील करवा डिप्रेस फील करवा एभली मनोवृत्ति रोचे से प्राणायाम टी रेगुलर करेंगे। तो आसन को शिखा आज प्राणायाम टी बहुत इजी सिंपल प्रत्येक दिन प्रैक्टिस करेंगे यहाँ दिन को 3 थर आपण मैंने करेंगे किंतु खाली पेटर करेंगे जहाँ इंस्ट्रक्शन जो मुझे से भली करेंगे 20 दिन कर सारा पर गोटे मस हो सारा पर आपण मानक स्टार्ट हो सब बेनिफिट्स मिलवा स्टार्ट हो तुरंत एनर्जी आसवाई यही प्राणायाम को करेंगे। ऑफिस रे बस या पढ़ारे मन लगुनि किसी काम कर मन लगुनि जमती लगुच कि आज देह पूरा ठंडा कफ ज्वर टाइप लगुच बॉडी पेन हो तुरंत यही प्राणायाम टी करदे शक्तिवर्धक प्राणायाम कह जाए तुरंत एनर्जी आसीज शरीर में। तो डेरी नक आरंभ करवा यापाई आपण मानक वज्रासन रे बसवाई पड़ो। वज्रासन मुझे आपण मानक वीडियो रे देखेदेवी किभली वज्रासन में बसवे जो मैंने वज्रासन में केबे भी बसी ना अभ्यास नहीं कुशन यूज करके बसवे तापर अभ्यास परिणत हो गले या बेड ऊपर बसवे आराम से बस पारे अभ्यास परिणत हो गला तले मैट ऊपर बसी पारे। तो भस्त्रिका प्राणायाम करने वज्रासन आसीज वज्रासन आसला पर दुई हाथ को आम हल्का सा मुठा को बंद करवा तापर कांधर सामने जस्ट हल्का भाव रखा दुई कहूणी लगे आमर शरीर में छुईब यह हूँ फास्ट पोजिशन शरीर आमर सीधा रखा मेरुदंड हाड़ सीधा रखा बेक को सीधा रखा प्रथम गोटे सामान्य श्वास भीतर को नवा एवं बाहर को धीरे धीरे श्वास को बाहर करवा पुणी आ गोटे श्वास भीतर को नवा मुझे आपण मानक डेमो दूची जिते करेंगे आखि बंद करेंगे प्रथम डेमो देखने तापर आखि बंद कर अभ्यास करेंगे पुणी आ गोटे श्वास भीतर को नवा एवं धीरे धीरे बाहर को करवा एवं आम प्राणायाम करने फोर्सफुली श्वास नापी पड़ो एभली भाव में भीतर को नेबे से भीतर को श्वास नाला बेले हाथ ऊपर उठिबो एवं श्वास तो बाहर को करेंगे दुई हाथ को ड्रॉप करदे इन आउट ब्रीथ आउट श्वास भीतर पुणी बाहर एभली आपण माने प्रैक्टिस कर 20 टाइम्स ऊपर तल हाथ को कर सारा पर दुई हाथ को हाथ पापुली खोला रखिए एवं दुई जंघ ऊपर रखिए आखि बंद रखिए चेस्ट रीजन को ऑब्जर्व करेंगे छाती रे जहाँ भी वाइब्रेशन हो छाती रे लंग्स रे आमर नाभि स्थल रू नहीं बेक पर्यंत जहाँ भी एनर्जी आपण माने अनुभव कर प्रति ध्यान देवे किछि समय स्थिति रे श्वास प्रति मध्य ध्यान देवे रेस्ट करेंगे शोल्डर कांध को ढीला छाड़ देवे किंतु मेरुदंडर हाड़ को सीधा रखिए एभली पुणी सेकेंड राउंड करेंगे एवं पुणी थर्ड राउंड करेंगे। तो एभली 3 थर करेंगे दिन को आपण माने गोटे थर रे 3 थर करि पारंती किंतु जितेबाला आपने आरंभ करुछंदी प्रथम 7 दिन आपण माने थरे थरे दिन को 3 थर करेंगे सकाळे 20 थर पुणी आपण लंच करने पूर्वर 20 थर पुणी संध्या बेले 20 थर राति रे सोइबा पूर्वर यही प्राणायाम टी को करेंगे नहीं
राति रे शोइबा पूर्व केवल नाड़ी शोधन प्राणायाम करेंगे। भस्त्रिका प्राणायाम शोइबा पूर्व बिल्कुल भी करेंगे नहीं, निद आसीब नहीं। तेणु सकाळ समय करेंगे, संध्या समय करेंगे, शोइबार 4 घंटा पूर्व 5 घंटा पूर्व, पुणी लंच खाइबार पूर्व करेंगे। हजम शक्ति बढ़िबो, ऑक्सीजन भल भाव लंग्स रे फ्लो हबो ना, श्वास नली जनित समस्या रहिबो नाही। अधिक ठंडा, अधिक खास, नाकरू पानी बोची, एलर्जी होची, बारंबार ये प्रॉब्लम होची, तो ए प्राणायाम को निहाती भाव में करेंगे। तो पुणी आउ गोटे वीडियो नहीं मु आपण मानक पाखरे पुणी आसीबी। स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी। चैनल नुआ अच्छन तो सब्सक्राइब करदे, अधिक वीडियो टी को शेयर करेंगे, निजे सुस्थ रहिबे, अन्य मानक सुस्थ रहिबारे हेल्प करेंगे।